हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आज हम आपको एक जड़ी बूटी से अवगत कराना चाह रहे हैं, जो कि खांसी में बहुत ही काम आती है, जिसको पिपली बोलते हैं और शहद के साथ खाई जाती है। सर्दियों में अक्सर खांसी की समस्या जो है ये जंगलों में पाई जाती है। इसको हम आपको दिखाते हैं, आप इसको देख करके पहचान सकते हैं। पिपली का पौधा कुछ इस तरीके का होता है और ये इसमें जो है पिपली लगी हुई है, पिपली जिसको बोलते हैं। ये भी कच्ची है, ये पक करके बड़ी कड़ी कड़ी काली काली हो जाती हैं इस तरीके से। इस जड़ी को सुखाने के बाद शहद के साथ चाटने से खांसी में आराम मिलता है। ये जानकारी आप लोगों को किस किस को थी, जिसको नहीं थी उसको भी बताइएगा। वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक्स।